दोस्तों यहाँ पर डॉक्टर साहब और नर्स एक महिला को रस्सी से बांधकर उसे बड़ा वाला इंजेक्शन लगा देते हैं। तो ये देखकर वहाँ पर खड़े सभी मरीज इधर उधर भागने लगते हैं और डॉक्टर मरीज को देखते हैं तो वहाँ कोई नहीं होता है। तो डॉक्टर साहब नर्स से कहते हैं गाड़ी निकाल। तो वह नर्स हेलीकॉप्टर निकाल के डॉक्टर साहब को दे देती है और डॉक्टर साहब हेलीकॉप्टर को नीचे रखकर उसमें इंजेक्शन लगा देते हैं। तो वह हेलीकॉप्टर बहुत बड़ा हो जाता है और उसी में डॉक्टर साहब और नर्स बैठकर मरीजों का पीछा करने लगते हैं। और तभी एक लड़का सीढ़ी से छत के ऊपर चढ़कर अंदर छुपने की कोशिश कर रहा होता है। तो डॉक्टर साहब अपना हेलीकॉप्टर वहीं पर आकर रोकते हैं और लड़के के इंजेक्शन लगाकर वहां से चले जाते हैं। दोस्तों इसी तरह वीडियो के लिए लाइक सब्सक्राइब करें।